आपको आपको आपी के फेवरेट शोट से चुड़े जानकारी बात करती हैं टीवी सीरियल तेरी बेडी डोरियों के आने वाले एपिसोड की तो सोर्सस के माने तो आप अंगत करने वाला है साहिबा और दरजीत की तरफ रुख क्योंकि एक तो उसे हो रहा है अपने से हुई गलती का है सरस्त तो दूसरा वो उस औरत को धन्यवाद कहना चाहता है जिसने सिम्रिन की इस हाथसे से जान बचाई हाली में आ रही ख़बरों की माने तो सौने में आ रहा है कि अंगत जैसे ही जायेगा दरजीत को थैंक यू और सॉर्य बोले तबी वहां पर उसकी मुलाकात होकी साहिबा के साथ जीहां लीब के बाद पहली बार अंगद और साहबा की मुलाकात होने वाली है और साहबा को देख कर अंगद के दल में जितना भी घुस्सा था वो फूड आएगा बाहर और यहाँ पर अंगर साहिबा को देखकर उसे जली कटी सुनाने पर हो जाएगा मजबूर और उससे कहता आएगा नजर कि तुम मेरे जिन्दगी में आने से पहले भी ऐसी ही जिया करती थी तब भी तुम ऐसी ही अपनी लाइफ को स्पेंड करती थी और अब जब मैंने तुम साहिबा को सुपोर्ट करने आएगा दिलजीत अंगर उसके साथ भी बहुत बत्तमीजी करने वाला है और उसके साथ बहुत ही बुरा बिहेव करने वाला है इतना ही नहीं शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि अपनी आदत से मजबूर जो दिलजीत है वो शांत रहेगा अंगत से कुछ भी नहीं कहेगा तो वहीं दूसरी तरफ साहिबा भी चुप रहेगी अंगत को किसी बात का जवाब नहीं देने वाली लेकिन जैसे ही अंगत यहां से जलीकटी सुनाने के बाद लौट कर जा रहा होगा तब भी वहां पर मारेंगी बीजी एंट्र और वो बहुत ही जादा गुसे में नजर आएंगी और वो कहती आएंगी अंगत से नजर जिसे तुम इतना भला बुरा सुना रही हो जिसे तुम ये फाल्तू बातें कह रही हो तुम जानते भी नहीं हो कि वो कौन है बीजी यहां पर गुसे ही गुसे में दिरजीत के अती गर का लड़का है उसके अपने घरवालों से कोई मन मुटाव हो गया था इसलिए वो सब को छोड़ कर यहां आ गया है वरना इसके पास पैसे रुपे की ना तो कोई कमी है और इसके पास इतनी प्रॉपर्टी है जिसे यह छोड़ कर सिर्फ यहां अपने खुशियां ढूनने आया है जैसे ही साहिबा और अंगर दिर्जीत के बारे में ये बात सुनेंगे सभी लोग हैरान रह जाएंगे कि दिर्जीत इतना बड़ा इंसान होकर के भी काफी ज़्यादा डाउन टू अर्थ है यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रॉइक में जिसके बार साहिबा का क्या रियेक्शन होगा दिर्जीत के लिए देखना होगा काफी दिलचस्ट वेल फिलहाल तो ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले